इसने वीडियो का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। ये देखो ओए बाइक स्टेट का ये देखो, अबे पुरानी वो महंगी गाड़ी होती है विंटेज वाली। वाह यार किस तरीके से बनाया गया है ये मुझे। ओह हाँ यार वही बनाया कैसे गया यार, मजा आएगा यार। लैम्बोर्गिनी तो इंडिया में नॉर्मल हो गई यार। सही बात है। ओह ये वो है रेंज रोवर है इसमें। हाँ वही। वाह वो एक से एक कमाल गाड़ी है यार। थार भी है इसमें थार का अपना स्टाइल है ऐसे। स्टाइल है बस। हाँ भाई मुझे सीरियसली एक स्पोर्ट कार से अच्छी तो थार लग रही थी। हाँ भाई वाह लंबी लाइन है यार फरारी। इतनी है वो पीछे तक लंबी लाइन लगी हुई है भाई बहुत यार, इनकी तो बहुत ज्यादा है यार ये गाड़ियाँ। ये हुई किस जगह पे यार? भाई मुंबई। मुंबई ना? हाँ मुंबई। कोई इस तरह का लेवल है तो फिर और जगहों पे क्या होगा? मुंबई तो है रिच स्टेट ना भाई, उधर तो बहुत ज्यादा। यार एक से एक गाड़ी है बे। वाह यार लगता है सारे अमीर। ये चेक कर झंडे के अंदर प्यार मतलब गाड़ी में पहली दफा फरारी में देखा कोई लगा। मतलब ये और भी लगाते हैं लेकिन हाँ, इस तरह रैली हमने पहली दफा देखी है। बाइक वाला कहता मुझे आगे लगने दो। हाँ भाई ऐसे मस्त लग रही है। मस्त लग रही है यार वाकई। ये देख ना आज तो झंडा कितना प्यारा लग रहा है यार। वाह वो वो कलर में भी है एक रैपिंग कराई हुई है रैपिंग सारा कराई ऊपर है हुई ना इंडियन तिरंगे की रैपिंग। वाह यार वाह यार डबल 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 झंडे लगे हैं। मतलब हर कैटेगरी के लोगों ने अपने लिहाज से बनाया। हाँ भाई और अलग अलग लेवल पे बनाया। वाह भाई मानना पड़ेगा भाई। हाँ सारी सुपर कार है हाँ, देख लो भाई। हाँ सारी सुपरस्टार ये देख अब पता चल रहा है कहाँ तक लाइन गई है। हाँ बहुत बड़ी लाइन है। ये देखो यार एक से एक सैक्सी गाड़ी है भाई। लोगों की मतलब ड्रीम्स कार होती है सही ज़्यादा। बात है। और ये मुंबई में मैंने देखा है मर्सिडीज ऑडी ये तो नॉर्मल है। ये तो नॉर्मल है वाकई घर में आपको नॉर्मल मिलेंगी। है हाँ वाकई में नॉर्मल है। हाँ मतलब कौन सी गाड़ी आपकी फेवरेट है यार? आप लोगों ने हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। इधर तो ढेर गुजरा है। जोन सी देख लो मस्टैंग से लेकर भाई फरारी और हर फरारी गाड़ी है यार। लैम्बोर्गिनी ऑडी स्पोर्ट्स कार मतलब हर कोई गाड़ी होती है। मैक्लेरन और आती जा रही है वो आगे दूसरी गुजर गई और आती जा है रही ना। है। हाँ लैम्बोर्गिनी यूरस। अच्छा हाँ ये दुनिया की फास्टेस्ट एसयूवी है। सच में काफी महंगी गाड़ी है। एक और देखो वाह बे। वाह भाई वाह वो जी वैगन भाई करोड़ों की गाड़ियां हैं यार। बिल्कुल है। और मॉडिफाइड करके उन लोग वो लेकर जा रहे हैं। हाँ भाई सच में सही लंबी लाइन लगी हुई है। हाँ। और मेरे ख्याल से स्पेशली एक रूट इनके लिए रखा हुआ है साइड में ये इधर ही जा रही है सारी। नहीं भाई और भी गाड़ियां बीच में मिक्सअप है लेकिन ये रैली है तो ये ज्यादा हाँ आपको ये दिख रही है। बहुत बड़ी रैली है फिर तो बहुत बड़ी रैली है। हाँ हाँ भाई अमीर लोगों ने बोला कि चलो अपनी चलो भाई आज जो है ना हाँ ये देख अबे ये गाड़ियां क्या है भाई। खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। वही तो आती जा रही है आती जा रही है। हाँ, आती जा रही है आती जा रही है। मुंबई में बहुत ज्यादा है। बहुत ज्यादा है यार। एक आज बीच में टैक्सी भी आ जाती है गुजर के। हाँ, टैक्सी का अपना स्वैग है भाई। तिरंगा लगाया हुआ है। तिरंगा लगाया हुआ है वाकई। टैक्सी वाला ब्लैक मैं भी अपनी मेरे लिए भी मेरी गाड़ी भी ऑडी अपनी- है ऑडी है। नहीं मेरे लिए भी मतलब हर इंसान के लिए अपनी गाड़ी सबसे आगे।
It does square button, that is no. टैक्सी वाला बोले किसी से काम नहीं है आपका, हाँ? वाकई में ये देखो भाई, एक से एक कमाल, ये रैपिंग कितनी मस्त, बहुत मस्त लग रही है। हाँ, बहुत प्यारी लग रही है। तिरंगे में व्हाइट तो उसके अंदर था, तो उसने वो हाँ। 2 कलर और लगा दिया। हाँ। वाह यार, ये अलग सा है। बीच में एक चक्र लगा होता ना, वो जो है, हाँ भाई, हाँ भाई, और मजा आ जाता है यार। हो क्या रहा है भाई ये, हाँ? सही बात है। वाह यार, कमाल की यार बाइक्स देख लिए तुमने। फिर यार मैंने सच में मैंने रैली देखी थी बाइक की, गाड़ियां देखी है लेकिन सुपर कार भाई, ये देखी। हाँ, गाड़ी है, इनसे भी महंगी होती है, महंगी होती है बिल्कुल।